बोलो अब क्या कर रहे हो? बैठा हूँ। कौन है ये? गोला। कौन गोला? गोला। बोलो। गोला। गोला क्या कर रहे हो? गोले को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? हॉर्स। पापा को हॉर्स बना दिया। हाँ। ये तो पापा जी हैं। ये हॉर्स है। पापा अभी जी। अभी हॉर्स तो काम करता हूँ। वाइट चाल वाइट वाइट सुपर वाइट। सुपर बाइक बन गया पापा। किसी के पापा हैं सुपर बाइक कैसे?